हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तुषार और आप देख रहे हो हमारा आपका चैनल ऑनलाइन बॉस। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आप Realme के किसी भी फ़ोन में रिंगटोन को कैसे चेंज कर सकते हो। और ये काफ़ी ज़्यादा इजी है, चाहे वो आपका Realme C हो, Realme C3 हो या Realme 5i हो या 5a हो या 5s हो, जो भी Realme का फ़ोन हो। तो गाइस आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, आपको अपने फ़ोन में की जो सेटिंग है उसमें चले जाना है और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको साउंड और का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे आप साउंड पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन आ जाएंगे, रिंगटोन, अलार्म, मीडिया, वॉल्यूम। तो आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन शो हो रहे होंगे, सिम 1 रिंगटोन, सिम 2 रिंगटोन। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अलाउ का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ से आप Realme की कोई सी भी रिंगटोन को सिलेक्ट कर सकते हो। अगर आप चाहते हो आप अपनी फाइल से कोई म्यूज़िक या कोई रिंगटोन सेलेक्ट हो तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आप कोई सी भी रिंगटोन इजीली लगा सकते हो। सेम प्रोसेस आपको सिम 2 पर भी करनी है और सिम 1 पर भी करनी है और आप इजीली इसको चेंज कर पाओगे रिंगटोन को। और ये काफ़ी ज़्यादा इजी है Realme के फ़ोन्स में। तो गाइस कई सारे लोगों को ये ट्रिक पता नहीं है, तो आप इसको फॉलो कीजिए और अपनी मनपसंद रिंगटोन या म्यूज़िक को अपनी रिंगटोन बनाकर यूज़ कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम, लव यू ऑल। तो गाइस यार ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करना है ऑनलाइन बॉस यूट्यूब चैनल को।